आप देख रहे हैं मधुज फूड फन हेल्थ और आज दिन है हेल्थ के बारे में कुछ बात करने का। मौसम आने वाला है बारिश का और बारिश अपने साथ में लेके आता है एयरबोर्न डिजीज़, क्या सर्दी, खांसी, ज़ुकाम, बुखार वगैरह वगैरह। तो एक छोटी सी टेक्निक बता रही हूँ जिसमें आपका कुछ नहीं जाना, बस प्रिवेंशन है। ज़ुकाम जब खांसी होता है तो क्या होता है, या गला पकड़ा जाता है या नाक में सरसराहट शुरू हो जाती है, चीखें शुरू हो जाती हैं। तो ये आपको लग रहा है सामने वाले को जो बैठा है उसको बहुत ज़्यादा तेज़ ज़ुकाम या खांसी हो रहा है या काँव काँव कर रहा है। तो करना क्या है, ब्रीद इन तो आपको नॉर्मल करना है जैसे आप कर रहे हो। मैं आपसे बात कर रही हूँ, मेरा ब्रीद इन चल रहा है, चाहे वो मुँह से चल रहा है चाहे वो नाक से चल रहा है, लेकिन मैं एक स्पेशल एफर्ट करती हूँ ब्रीद आउट करने के लिए। मैं आपसे बात कर रही हूँ और मैंने क्या किया, फिर किया हेलो, हाय, ओके, आई एम डन। जी हाँ, ऐसे करना है आपको। बेसिकली करना क्या है, एयरबोर्न जो भी डिजीज़ है जो आपके मुंह या नाक से आपके सिस्टम में एंटर करने की कोशिश कर रहा है, उसको आप हल्का ब्रीद इन, नॉर्मल ब्रीद इन के साथ में जब आप अंदर लेके जा रहे हैं तो उससे डबल फोर्स से आप ब्रीद आउट करके उसको बाहर निकाल रहे हैं। करके देख लीजिए, प्रिवेंशन इज़ बेटर देन क्योर। एक बार पकड़े गए तो उसके बाद ये टेक्निक एकदम से तो काम नहीं आएगी, फिर आपको समय लगेगा। चाहे ये टेक्निक कीजिए या डॉक्टर के पास जाइए, दवाइयाँ खाइए, 15 दिन तक स्टीम लीजिए और साथ में व्हाट नॉट। तो करके देखिए और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मेरा काम है आप लोगों को ऐसे छोटे छोटे नुस्खे बताना ताकि आपकी सेहत अच्छी रहे। ठीक है, बाय, फिर मिलूँगी। आप देख रहे थे मधुज फूड फन हेल्थ, जिसमें कभी कभी मैं हेल्थ की छोटी छोटी सी ट्रिक्स देती रहती हूँ आपको। बाय, फिर मिलूँगी।